सर्दियों के मौसम में बहुत ही अच्छे अच्छे अमरूद मिल रहे हैं। देखिए इस तरह से मैंने स्लाइस काट लिया है और यहाँ पर लिया है 1/4 चम्मच चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर लिया है 1/4 चम्मच, सेंधा नमक लिया है 2 चुटकी भर और काला नमक लिया है टेस्ट के अनुसार, और यहाँ पर लिया है काली मिर्च का पाउडर। इन सबको डाल देंगे और कर देंगे अच्छे से मिक्स। और इस तरह से आप खाएंगे तो ना होगा सर्दी जुकाम, ना ही आपकी तबीयत खराब होगी। सर्दियों में भी आप इंजॉय कर सकते हैं अमरूद को। तो इस तरह से मिलाकर खाएंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छे चटपटे लगेंगे। और यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप इस तरह से स्टिक से खा सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।